हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। आज हम देखेंगे ये जो डीसी अडेप्टर होते हैं लैपटॉप या फिर मॉनिटर का कोई भी अडेप्टर, डीसी अडेप्टर जो होते हैं ये कैसे इजीली वैसे ओपन किया जाता है। तो हम लोग अक्सर भूल कर बैठते हैं, जो करते हैं यहाँ पर ओपनर लेके ट्राई करते हैं और फिर कुछ कटर वगैरह लेके ट्राई करते हैं, हीट देते हैं आयरन से। ये इजी वे नहीं है। इजी वे जो है देख सकते हैं आप, ये एकदम कंपनी का सील्ड अडेप्टर है। इसे मैं इजीली वैसे ओपन करूँगा और आप भी देख सकते हो। ठीक है, मैं दिखाऊंगा। अगर इस वीडियो से किसी का अगर थोड़ा सा भी हेल्प हो जाए तो मेरे लिए अच्छा रहेगा। तो हमको लेना पड़ेगा पहले थोड़ा सा पेट्रोल। ये मैंने लेके रखा अपने बाइक से, जो हर किसी के पास मिल जाएगा अवेलेबल। तो ये पेट्रोल आपको बस इस एडाप्टर के बोथ साइड पे डालना है। ये जो जॉइंट है इस जॉइंट्स पे डालना है, ऐसे करके ऐसे डाल दीजिए इजीली। अब ज़्यादा करके डाल दीजिए, कोई बात नहीं, इसका अंदर जो सर्किट बोर्ड है वो भी ख़राब नहीं होगा। ये पेट्रोल ऐसे डालना पड़ेगा। पेट्रोल डालने के बाद आपको 2 या 3 मिनट इसे रखना पड़ेगा। अच्छे से आप पेट्रोल डाल दीजिए, इजीली वैसे ओपन हो जाएगा फ्रेंड्स ये। और ये आप आसानी से रिपेयर कर पाओगे और उसके बाद कोई भी ग्लू देके आप इसे फिक्स कर सकते हो और कस्टमर भी खुश हो जाएगा क्योंकि उसका एडाप्टर फटा हुआ नहीं मिलेगा। ठीक है, मैंने अच्छी तरह से यहाँ पर पेट्रोल डाल दिया। और ये जिसको पता है वो तो पता है, और जिसको पता नहीं है उसके लिए थोड़ा सा फ़ायदेमंद होगा। और अगर फ़ायदेमंद हुआ तो थोड़ा सा चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये एडाप्टर एक्चुअली ये एडाप्टर मुझे रिपेयर करना है। रिपेयरिंग का वीडियो अभी मैं नहीं डाल रहा हूँ चैनल पे, तो थोड़ा सा सब्सक्राइबर जब बढ़ जाएगा तब मैं डालूँगा धीरे धीरे करके। मैंने ये जितना भी पेट्रोल था डाल दिया। अब थोड़ा सा इसे रखना पड़ेगा, बस मैं रख देता हूँ। और फ्रेंड्स, कुछ नया सीखना है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना। ऐसे नया नया वीडियो, सीखने वाला वीडियो आप लोगों को मिलता रहेगा। जितने जितने सब्सक्राइबर बढ़ेंगे मुझे भी वीडियो बनाने में उतना इंटरेस्ट होगा। तो हमने पेट्रोल डाल दिया अच्छी तरीके से, और भी थोड़ा सा देता हूँ। आपको ऐसे पेट्रोल डालने के बाद 2 या 3 मिनट रखना है। उसके बाद देख सकते हो आप, मैंने बोथ साइड से पेट्रोल डाल दिया। इसके जॉइंट जो है, इस जॉइंट में आपको पेट्रोल डालना है बस। उसके बाद हो गया। बस 2-3 मिनट रखने से ये ज़्यादा अच्छा होता है, इजीली ओपन हो जाता है। उसके बाद आप इसे नॉर्मली एक ओपनर लेके नॉर्मली आप ऐसे खोल सकते हो, इजीली ये ओपन हो जाएगा। मैं दिखा रहा हूँ, देख सकते हो फ्रेंड, ये ओपन हो रहा है धीरे धीरे। और इसका अंदर जो सर्किट बोर्ड है ये कोई डैमेज नहीं होगा, देख सकते हो फ्रेंड। ये इजीली ओपन हो चुका है, एकदम इजी तरीके से। अब देख सकते हो फ्रेंड, एकदम इजीली ओपन हो चुका है ये, देख सकते हो। इसके अंदर पेट्रोल है, ये थोड़ा सा ड्राई हीट करने से ये भी चला जाएगा। रिपेयरिंग करने से पहले ड्राई हीट कर दूंगा मैं, और उसके बाद रिपेयर जब हो जाए तब ग्लू देके यहाँ पर मैं फिक्स कर दूंगा। ठीक है, अब देख सकते हो मैंने कितने अच्छे से ये इजीली वैसे, मैंने ज़्यादा टाइम नहीं लिया, 1 मिनट के अंदर ही खोल दिया। 2 मिनट रखते तो और भी अच्छा तरीके से ये ओपन हो जाता इजीली। अब ऐसे अब दोनों को एक साथ हल्के से प्रेशर क्रिएट करेंगे तो भी ओपन हो जाएगा 2 मिनट रखने के बाद। ठीक है, तो ये है इजी ट्रिक। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को थोड़ा सा सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब जितने बढ़ेंगे उतना ही मैं अपग्रेड वाला वीडियो चैनल पे लाऊंगा। बस आज के लिए इतना ही। वंदे मातरम।